आज हम जानेंगे कंट्रोल पैनल के बारे में कि कंट्रोल पैनल में क्या क्या फंक्शन अवेलेबल है और इसका इस्तेमाल कैसे होता है। आपके सामने यहाँ पर कंट्रोल पैनल और हम यहाँ से स्टार्ट मेन्यू को लेफ्ट क्लिक करेंगे। लेफ्ट क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कंप्यूटर, गेम, म्यूजिक, इस तरह से लास्ट में कंट्रोल पैनल आप देख रहे हैं। कंट्रोल पैनल क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप कई सारे फंक्शन दे रखे हैं कि इसमें क्या क्या दे रखा है। ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोल पैनल एडजस्ट योर कंप्यूटर सेटिंग। यहाँ से आप कंप्यूटर की सेटिंग, सारे कंप्यूटर की सेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि सिक्योरिटी एग्जिस्ट दे रखा है, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर दे रखा है, प्रोग्राम के बारे में दे रखा है कि प्रोग्राम क्या होता है, यूज़र अकाउंट एंड फैमिली सेफ्टी के बारे में दे रखा है, क्लॉक, लैंग्वेज एंड रीजन, इजी ऑफ एक्सेस के बारे में दे रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं व्यू बाई, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे कैटेगरी दे रखा है, स्मॉल आइकॉन के बारे में दे रखा है, यहाँ पे लार्ज आइकॉन दे रखा है। तो इसमें और भी बहुत सारी चीज़ दे रखी है, जैसे एक्शन सेंटर। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटेल रैम ड्राइवर, माउस, पर्सनलाइजेशन, रीजन एंड लैंग्वेज सिस्टम, विंडो डिफेंडर, एडमिनिस्टर टूल, कलर मैनेजमेंट, डिवाइस मैनेजर, फॉन्ट, इंटरनेट ऑप्शन, नेटवर्क एंड शेयरिंग, फोन एंड मॉडेम, रिमोट ऐप एंड स्टॉप कनेक्शन, टेक्स्ट बार एंड स्टार्ट मेन्यू, विंडो फेयरवेल, एडोब डिवाइस एंड प्रिंटर, गेटिंग स्टार्ट, कीबोर्ड, नोटिफिकेशन एरिया, पावर ऑप्शन, साउंड, प्रोग्राम एंड फीचर, स्पीच रिकॉग्निशन, यूजर अकाउंट, बैकअप एंड स्टोर, डिफॉल्ट प्रोग्राम, इजी ऑफ एक्सेस सेंटर ऑप्शन, मेल, परफॉर्मेंस, इंफॉर्मेशन एंड टूल, रिकवरी, सेंटर, विंडो। तो इस तरह से काफ़ी चीज़ें यहाँ पर दे रखा है। यहाँ पे आप कोई चीज़ सर्च करके भी इसको निकाल सकते हैं। इस तरह से कंट्रोल पैनल में ये सारी चीज़ें दे रखी हुई हैं। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।